जो भरा नहीं है भावों से, जिसमें बहती रसधार नहीं, वह हृदय नहीं है पत्थर है, जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त की इन पंक्तियों के साथ अभिवादन स्वीकार करिए अपने दोस्त रसल रघुवंशी का। साथियों, इतिहास एक धरोहर होता है जिससे हमें सीखना होता है, सबक लेना होता है, समझना होता है, और उन महापुरुषों, उन वीरांगनाओं को हमेशा अपनी स्मरण में, अपनी यादों में और अपने स्मृति मंडल में संजो कर रखना होता है, जिन्हें ने इस मातृभूमि के लिए अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया। इन्हीं वीरांगनाओं की सरताज, महान वीरांगना जिनके बारे में इस देश का बच्चा बच्चा जानता है, रानी लक्ष्मीबाई। उनकी आज पुण्यतिथि है। 18 जून 1858 को उन्हें वीरगति प्राप्त हुई थी। उन्हें एक भाव पूर्ण श्रद्धांजलि देने का यह मेरा प्रयास है। झांसी की रानी, वह कविता जिसे सुभद्रा कुमारी चौहान ने अमर बना दिया, जिसे हर भारतीय को सम्मानपूर्वक वाचन करना चाहिए, गायन करना चाहिए। यह मेरा सौभाग्य है कि मुझे यह कविता पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। मेरे जीवन में 2 जगहें जहां पर मैं गया, मुझे असीम आनंद और असीम गर्व का अनुभूति हुई। एक अल्फ्रेड पार्क, प्रयागराज, इलाहाबाद, और दूसरा स्थान जो है ग्वालियर का वह स्थल जहां पर रानी लक्ष्मीबाई की अंतिम संस्कार किया गया था, जहां पर उनकी श्रद्धांजलि के स्वरूप उनका वह स्मारक स्थल मौजूद है, जहां पर मैंने भी अपने श्रद्धासुमन अर्जित किए थे। तो शुरू करते हैं झांसी की रानी, यह गौरवमयी कविता मेरे जीवन का एक आनंदमय और गौरव से भरा हुआ क्षण। जुड़िए, सुनिए और समझिए अपने देश की गौरव गाथा को। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन 57 में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी। लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी, नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी। बरछी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी, वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जुबानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी या स्वयं वीरता की अवतार, देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना दुर्ग तोड़ना यह थे उसके प्रिय खिलवाड़। महाराष्ट्र कुल देवी भी उसकी बाराध्य भवानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। हुई वीरता की वैभव से साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। राजमहल में बजी बधाई खुशियां छाई झांसी में, बिकट बुंदेलों की बिरदावलसी वह आई झांसी ने। चित्रा ने अर्जुन को पाया शिव से मिली भवानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। मुदित हुआ सौभाग्य मुदित का महलों में उजियारी छाई, किंतु कालगत चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियां कब भाई, रानी विधवा हुई हाय विधि को भी नहीं दया आई। निसंतान मरे राजा जी रानी शोक समानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। बुझा दीप झांसी का जब डलहौजी मन में हर्षाया, राज हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया। फौरन फौजे भेज दुर्ग पर अपना झंडा लहराया, लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया। अस्तपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई वीरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। अनुनय विनय नहीं सुनती है बिकट शासकों की माया, व्यापारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया। डलहौजी ने पैर पसारे बदल गई उसकी काया,
राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। रानी दासी बनी बनी यह दासी अब महारानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। छीनी राजधानी दिल्ली की, लखनऊ छीना बातों बात। कैद पेशवा था बिठूर में, हुआ नागपुर का भी घात। उदयपुर तंजौर सतारा कर्नाटक की कौन विस्तार, जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्रनिपात। बंगाले मद्रास आदि की भी तो वही कहानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी रोई रनिवासों में, बेगम गम से थी बेजार। उनके गहने कपड़े बिकते कलकत्ते के बाजार। सरे आम नीलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार। नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के ले नौलखार। यों पर्दे की इज्जत परदेसी के हाथ बिगानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान। वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना धुंधुन पंथ पेशवा जुटा रहा था सब सामान। बहन छबीली ने रणचंडी का किया प्रकट आह्वान। हुआ यज्ञ प्रारंभ, उन्हें तो सोई जोत जगानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। महलों ने दी आग, झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी। यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटे छाई थी। मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी। जबलपुर कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम। नाना धुंधुन पंत तौतिया, चतुर अजमुल्ला सरनाम। अहमद शाह मौलवी ठाकुर, कुंवर सिंह सैनिक अभिराम। भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे इनके नाम। लेकिन आज जुर्म कहराती इनकी जो कुर्बानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वाकर आ पहुंचा, आगे बढ़ा जवानों ने। रानी ने तलवार खींच ली, हुआ द्वंद आसमानों में। जख्मी होकर वाकर भागा, उसे अजब हैरानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी बढ़ी कालपी आई, कर 100 मील निरंतर पार। घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिधार। यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार। विजयी रानी आगे चल दी, किया ग्वालियर पर अधिकार। अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई थी। अब की जनरल स्मिथ सम्मुख था, उसने मुंह की खाई थी। काना और मंदरा सखिया रानी के संग आई थी। युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी। पर पीछे ही रोज आ गया, हाय घिरी अब रानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो भी रानी मार काट कर बढ़ती गई सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आया, यह था संकट विकट अपार। घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक शत्रु बहुतेरे, होने लगे वार पर वार। घायल होकर गिरी सिंघनी, उसे वीर गति पानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी गई सिद्धार्थ चिता, अब उसकी दिव्य सवारी थी। मिला तेज से तेज, तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल 23 थी, वह मनुज नहीं अवतारी थी। हमको जीवित करने आई वन स्वतंत्रता नारी थी। सिखा गई पद दिखा गई, जो हमको सीख सिखानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। जाओ रानी याद रखेंगे ये कृतज्ञ भारतवासी, यह तेरा बलिदान जगाएगा स्वतंत्रता अविनाशी। होवे चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे फांसी।
हो मदमाती विजय में मिटा दे गोलों से चाहे झांसी, तेरा स्मारक तू ही होगी, तेरा स्मारक तू ही होगी। तू खुद एक अमर निशानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वा तो झांसी वाली रानी थी। यदि ये पंक्तियां सुनकर के आपके रोंगटे नहीं खड़े हुए, आपके अंदर राष्ट्रभक्ति और राष्ट्र प्रेम की भावना नहीं जगी, तो फिर वही बात कहूँगा कि जो भरा नहीं है भावों से, जिसमें बहती रसधार नहीं, वह हृदय नहीं है पत्थर है, उस जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। अपने स्वदेश के प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति अपने गौरव को समझिए, अपनी जिम्मेदारी को समझिए। और एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कमेंट के माध्यम से अपने विचार इस कविता को सुनकर के जो आपके मन में जागृत हुए उससे मुझे सूचित कराएं, मैं जानने के लिए उत्सुक रहूँगा। और साथ ही साथ इस देश में एक जागरूकता के लिए ऐसी कविताओं, ऐसी कहानियों को अधिक से अधिक आप पढ़ें, लिखें और दोस्तों में शेयर करें। गुड मॉर्निंग, गुड नाइट, हेलो, हाय, तरह तरह की अफवाहें, तरह तरह की बेफजूल की बातें करने से करोड़ गुना बेहतर है कि हम अपने गौरवशाली अतीत की बातों को पढ़ें, समझें, जाने बूझें और अपने और अपनी आने वाली पीढ़ियों में उनको संचारित करें। इन्हीं बातों के साथ मैं आपका दोस्त विदा लेता हूं, इस उम्मीद के साथ कि जल्द ही फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक, एक नए विषय के साथ। तब तक आप अपने अपनों का ख्याल रखें, खुश रहें, प्रसन्न रहें और अपने राष्ट्रीय गौरव को अपनी रक्त धमनियों में संचारित और प्रवाहित करते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।